ये बताइए आप कहाँ से? मैं आगरा से आया हूँ। आगरा से। तो ये बताइए ये आपको, चलो मुझे तो बताइए सर्वाइकल का, आपको अपनी बीमारी की क्या क्या पता था कि क्या मेरी बीमारी? मेरा सर भी यहाँ से बहुत ज़्यादा दर्द करता था। सर मेरे ऐसे हो जाता था भारी, और चक्कर आती थी, मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी, परेशानी, घबराहट होने लगती थी। सोचते मुझे घबराहट होने लगती, चक्कर में तरीके चक्कर आते थे। अच्छा अच्छा, और कितना टाइम से था ये? कम से कम 1.5 साल हो गए जब से कम। 1.5 साल से। और हमारी वीडियो कब से देख रहे हैं? ये आपकी वीडियो मैंने ये 2 महीने से करीब देखी है, जब से मैं तुरंत दिखा था। अच्छा, 2 महीने से। और आपने एक विश्वास करा, ट्रीटमेंट दिया, आप ट्रीटमेंट लिया, अब कैसा तुम्हारे कुछ कहीं कोई पेन, कोई सर में दर्द, सर हल्का होगा आपका, और ये सब शोल्डर वगैरह फर्स्ट क्लास अच्छा महसूस हो रहा है? तो और लोग ले सकते हैं ट्रीटमेंट? ले सकते हैं, आपका ट्रीटमेंट लिए बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ मैं भी। आप भी आइए जरूर। अच्छा, उन लोगों से ये बताएं जिसे यकीन या विश्वास करके आए ना, उन्हें तुम बताएं। बिल्कुल आइए, विश्वास करोगे आप आइए, और नहीं विश्वास करना तो बताइए। विश्वास करोगे तो ठीक हो पाओगे आप, जरूर आना। आप विश्वास करें तो आप घर से आए, और विश्वास न करें तो घर से आए, चाहे उन्हें माइग्रेन हो, सर्वाइकल हो, कोई डिस्प्ले हो गई हो, थायराइड हो, ब्लड प्रेशर हो, गठिया हो, कोई भी परेशानी हो, आ सकते हैं। जैसे वो पैरालाइज हो गए, इन्हीं बीमारियों पैरालाइज में होती है सर्वाइकल में, तो उन्हें भी हम ठीक करेंगे। वो 2.5 साल से बेचारे, पापा उनके इलाज कराने लाए, 2.5 साल तक उन्हें पैरालाइज है, तो ये कुछ काम नहीं कर पा रहे। उससे पहले समय से ट्रीटमेंट ले लिया, आप ठीक रहे। समय से नहीं लेते तो और बीमारी बढ़ती है, क्योंकि इनमें एलोपैथी में कोई इलाज नहीं है। कोई दवा खिलाई आपको? कोई इंजेक्शन वगैरह कोई भी चीज तो नहीं थी? आप खुश रहे? खुश है आप? खुश ही